सब्सक्राइब करिए हमारे चैनल को, बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सो हाय गाइस, और कैसे हैं आप सब लोग। आज की इस वीडियो में बताऊंगा आईफोन का जो ये हमारा स्टेटस वाला आता है, तो इसमें हमारा सॉन्ग नहीं आ रहा है। काफ़ी लोग ने मैसेज किया भाई कि हमारे स्टेटस सॉन्ग नहीं आ रहा है। मतलब हम जो स्टेटस कोई गाना वगैरह लगाते हैं तो इस पर जब सुनते हैं तो इस पर कोई सॉन्ग मतलब आता ही नहीं, मतलब सुनाई ही नहीं देता। तो ऐसा क्या होता है इस वीडियो में, यही फिक्स करें। अगर हमारी वीडियो पूरी देखते हैं, वीडियो अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो यहाँ पर मैं बताऊंगा क्या क्या करना होगा स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पर देखते हैं मैंने स्टेटस बार ओपन किया है, तो यहाँ पर हमने स्टेटस लगाया हुआ है। तो मैं आपको यहाँ पर सॉल्यूशन बताऊंगा। तो उसके लिए आपको सेटिंग में जाना होगा, आईफोन के सेटिंग में। एंड्रॉयड का मैं बता ही नहीं रहा हूँ क्योंकि ये आईफोन में ही प्रॉब्लम आ रहा है। तो यहाँ पर सेटिंग में जाने के बाद आपको नोटिफिकेशन पे क्लिक करना होगा। इसके बाद जहाँ पर नोटिफिकेशन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखते हैं सारे नोटिफिकेशन आपको ऑन करने होंगे। आप सोच रहे हैं कि मैं पागल हूँ, बट ऐसा नहीं है। आपको नोटिफिकेशन सारे ऑन करने होंगे। ऐसा कब होता है कि कभी कभी नोटिफिकेशन से ये मतलब होता है कि आपका स्टेटस भी ऑफ हो जाता है। मतलब स्टेटस पे अगर सॉन्ग लगाते हैं तो वो सुनाई नहीं देता। तो इसमें आपको सारे नोटिफिकेशन जैसे ही मेरे ऑन है इसको ऑन कर देना होगा, आपको चेक कर लेना होगा। उसके बाद क्या करना होगा, यहाँ पर आना होगा अपने स्टेटस पे, रिफ्रेश करके फिर से चेक करना होगा कि आपका सॉन्ग आ रहा है या नहीं। तो हमारा फ़िलहाल के लिए नहीं आ रहा है। इसका मतलब है कि हमारे सारे सेटिंग अच्छे हैं, फिर भी कुछ और भी दिक्कत है। तो इसमें क्या दिक्कत है मैं इस वीडियो में फिर से बताऊंगा। मतलब स्टेप बाय स्टेप देखना दोस्तों, वरना आप सोचेंगे मैं बता नहीं, मजाक कर रहा हूँ। फिर यहाँ पर मैंने लगाया हुआ है, नहीं आ रहा। तो आपको एक ध्यान देना होगा, आपके आईफोन में देख सकते हैं, आपके आईफोन में जो साइड वाले पे एक बटन होगा, जो वॉल्यूम वाला बटन होता है वो साइलेंट होगा। तो उसको आप ऑन कर लीजिए, इनेबल जो उसको बोलते हैं। तो आप साइलेंट वाला इसको मोड को हटा देंगे, ऑन कर देंगे, तो फिर से आप सुनेंगे। तो यहाँ पर स्टार्ट पहले देख सकता हूँ कि आता है नहीं। तो यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं सॉन्ग को। तो यहाँ पर देख लेते हैं ये हमारा सॉन्ग ये चलने लगा दोस्तों। तो इसका मतलब है कि हमारे टेक्निकल कोई इश्यूज नहीं था। ये ऐसा कब होता है कभी कभी। अब आप सोच रहे हैं पहले तो आता था बट अब नहीं आ रहा। तो ऐसा कुछ नहीं गाइस, ये पहले भी नहीं आता था और अब तो आने, मतलब पहले आता था बट अभी हो गया है कि कभी कभी इंस्टा व्हाट्सअप अपडेट वगैरह देता रहता है। तो ऐसे नहीं आता। देख सकते हैं सॉन्ग आप सुन सकते हैं कितने अच्छे से बन रहा है, मतलब चल रहा है। सो दोस्तों, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगे, आपको ये वीडियो से आपकी हेल्प हुई, तो हमारे वीडियो को लाइक कर देना। और अगर चैनल पे आप आज नए विजिट किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। कोई भी प्रॉब्लम हो तो हमें इंस्टाग्राम पे मैसेज करना, मैं ज़रूर आपकी हेल्प करूँगा। सो दोस्तों, बाय बाय, टाटा।